अस्सलामुअलैकुम। GLI 2010 मॉडल की गन मेटालिक कलर में फर्स्ट ओनर और ये सेकंड ओनर अब गाड़ी ट्रांसफ़र हुई है। आपको पता है कि अब ये न्यू कानून आ चुका है कि जो जिन गाड़ियों के पुराने नंबर थे आप ट्रांसफ़र करा के बिल्कुल आल पंजाब के नए नंबर लग रहे हैं। ये आल पंजाब का 2025 का न्यू नंबर इसको लग चुका है और ये गन मेटालिक कलर में 2010 मॉडल की और ये अब सेकंड ओनर गाड़ी ट्रांसफ़र हुई है और ये फ्रेश लुक में बाहर से स्प्रे हुई है। इंजन, गेट, सस्पेंशन मैकेनिकल 100/100 है। डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हैं। बायोमेट्रिक मौके पर है, विदाउट पुटीन। पूरी गाड़ी पे कहीं भी कोई पुटीन छुटी नहीं है। तो जो दोस्त हमारे इंटरेस्टेड हैं रब्ता कर लें और इसकी जो डिमांड है 25.5 का है। लोकेशन मुल्तान। तो जिस दोस्त को चाहिए रब्ता कर लें।